फाइनली आज मैं पहुंच गया था बेंगलोर, और बेंगलोर पहुंचने के बाद मन एकदम से शांत हो गया, क्योंकि एयरफोर्स का जो करतब दिखा रहे थे, जो विमान को उड़ा रहे थे, वो देख के काफ़ी मनोरंजन हो रहा था, काफ़ी अच्छा लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि आसमान के राजा आसमान में उड़ रहे एकदम से। तो काफ़ी अच्छा लगा। आइए पूरा वीडियो देखते हैं, और वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। आप वीडियो देखते हो लेकिन आप चैनल सब्सक्राइब नहीं कर पाते हो, ऐसा क्यों करते हो वो भी कमेंट कर देना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए।